Hello everyone. Today we will discuss about another topic, that is a small family norm. Okay. As you have seen by the name, is a small family norm. Norms mean the standard. So we have to maintain this standard. The standard is a small family. Okay. Small family mean the family with two or less child. Okay. And norms mean the standard. Okay. So in that, today we will discuss about the different subtopics, like what is the small family norms, okay? What are the Indian government guidelines for the small family norms, okay? How we will achieve the target of the small family norms? What are the factors which are influencing the small family norms standards, okay? As well as the MDG, okay? So what is the MDG? I will tell you in later. So first we'll start the introduction. A significant achievement of the family welfare program has been achieved of the fertility rate from 6.4 in 1950 to 4.2 in 1980. Okay. So जो हमारा family welfare program है उसने क्या था एक achievement किया था fertility rate में. क्या achievement किया था 1950 में जो फर्टिलिटी रेट था वो था आपका 6.4, ठीक है, और 1980 यानी कि 30 ईयर आफ्टर 30 साल के बाद फर्टिलिटी रेट आपका 4.2 हो गया, यानी कि फर्टिलिटी रेट में आपका डिक्लाइन हुआ है, डिक्रीज हुआ है फर्टिलिटी रेट, ठीक है, 6.4 से 4.2, तो अराउंड 2.2% ये डिक्रीज हुआ है, ठीक है. तो दिस इज अ बिगेस्ट टारगेट अचीवमेंट बाय द फैमिली वेलफेयर प्रोग्राम इन बिटवीन दीज years. Then the national target is achieve a family size of 2.3 children by 2000. Okay, 2000 में 2.3 children national target achieve किया था family welfare programs ने. ठीक है. Then afterward another target is all the effort are being made through the mass communication that the concept of the small family norm is accepted, adopted, change into the lifestyle of the peoples. Okay. तो इसके लिए टारगेट को अचीव करने के लिए बहुत एफर्ट लिए गए थे, जैसे मास कम्युनिकेशन का यूज किया गया था, फिर जो भी पीपल्स हैं यानी कि जो कम्युनिटी पीपल्स हैं, ठीक है, कम्युनिटी को पीपल्स को अवेयर कराया गया था एडवर्टाइजमेंट के थ्रू, पैम्पलेट्स के थ्रू, काउंसलिंग के थ्रू, ठीक है. इसके अलावा दे आर प्रोवाइडिंग अ नॉलेज, ओके, कॉमन गैदरिंग किया गया था पीपल्स का. So that they have to accept the small family norm, they have to adopt the small family norm, as well as by that, by accepting and adopting, they will change their lifestyle. Okay, the Indian adopt the goal of the universalizing the two child norms by the end of century. Okay, end of century is the 2000 century. Okay, so India ka jo ek target hai. Okay. What is the target of India for the fertility rate? The family size should be 2 or less than 2 only. That is a small family norms target which we are achieving by the end of this century. The century is this 2000. So 2000 ki jo end century ab tak hum kya kar lenge, woh cheez achieve kar lenge. But hum achieve kab karenge? When we are adopting, when we are accepting the small family norms, okay? The size of the family affect the quality of the life of the human being. Okay, it is very simple because आपका जो family size है, ठीक है, वो आपकी life में, आपकी quality of life में, आपके standard of life में affect करता है. जितना ज़्यादा big size होगा family का, उतना ज़्यादा burden होगा, उतना ज़्यादा resources demanded होगी, ठीक है. उतना ज्यादा का इकोनॉमी आपका अफेक्ट होगा, जिससे क्या होगी, आपका प्रॉपर डेवलपमेंट नहीं हो पाएगा, आपके जो चाइल्ड्स हैं, ठीक है, जो फैमिली में जो चाइल्ड्स हैं उनका ग्रोथ डेवलपमेंट के लिए प्रॉपर रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं होंगे, ठीक है, इकोनॉमी पुअर हो जाएगी, न्यूट्रिशन प्रॉपर नहीं मिलेगा, देन लैक ऑफ नॉलेज होगा, प्रॉपर एजुकेशन नहीं प्रोवाइड कर सकते चाइल्ड को, ठीक है, अपना ही जो क्वालिटी ऑफ लाइफ स्टैंडर्ड है वो मेंटेन नहीं कर सकते, ठीक है, अगर फैमिली साइज लार्ज होगा, ठीक है, तो फैमिली साइज क्या होता है, अफेक्ट करता है हमारी क्वालिटी ऑफ लाइफ में, जितना कम फैमिली साइज होगा उतना अच्छी क्वालिटी ऑफ लाइफ होगी, ठीक है. द फैमिली लाइफ अफेक्ट इन द फॉलोइंग स्फेयर्स ऑफ लाइफ, ठीक है, तो स्फेयर्स का मतलब होता है एरियाज, क्षेत्र, जैसे बोलते हैं हिंदी में क्षेत्र, ठीक है.
सो फैमिली लाइफ माई कहाँ कहाँ अफेक्ट करती है. द फर्स्ट वन इज द बेसिक ह्यूमन नीड्स. ओके, इट अफेक्ट द बेसिक ह्यूमन नीड्स. द बेसिक ह्यूमन नीड्स क्या है हमारे, हमारा फूडिंग, द वॉटर, द शेल्टर, राइट. सो इन अ सोसाइटी अदर थिंग्स बींग इक्वल, द लार्जर द साइज ऑफ द फैमिली, द रिलेटिवली स्मॉल पर कैपिटा इनकम स्प्रेड ऑफ द बेसिक नीड ऑफ द बेसिक नीड फॉर इंडिविजुअल एंड फैमिली. ठीक है, सो किसी भी सोसाइटी में अदर थिंग्स इक्वल हो सकती हैं, बट वहां पे क्या होगा, अगर लार्जर फैमिली साइज होगा तो रिसोर्सेस क्या होंगी, जो पर कैपिटा इनकम होगा, यानी कि पर फैमिली जो इनकम होगा, ठीक है, लार्जर फैमिली साइज में पर क्या फैमिली इनकम लेस होगा. ठीक है, वहीं जो स्मॉल फैमिली साइज है वो पर फैमिली जो इनकम होगा वो ज्यादा होगा. अब जितना ज्यादा पर फैमिली इनकम होगा उतना क्या होगा, आपकी इकोनॉमिकल स्टेटस मेंटेन रहेगा, आप उतनी अच्छी तरीके से अपनी चाइल्ड को ग्रो कर सकते हो, उसकी जो भी डिमांड है फुलफिल कर सकते हो. ठीक है, रिसोर्सेज इजीली अवेलेबल हो सकते हैं आपके लिए. ठीक है, अपने चाइल्ड को आप गुड एजुकेशन प्रोवाइड कर सकते हो. इफ यू आर अप्लाइंग द स्मॉल फैमिली नॉर्म्स, सिमिलरली डिक्लाइन द साइज ऑफ द फैमिली रिजल्टिंग इन द बिगर कैपिटल शेयर रिक्वायर्ड फॉर एग्जिस्टिंग एंड डेवलपिंग. ठीक है, एज आई टोल्ड यू, जितना ज्यादा लार्ज साइज होगा उतना ज्यादा क्या होगा, इकोनॉमी पुअर होगी. ठीक है, पर कैपिटा इनकम डिक्रीज होगा और जो इंडिविजुअल की बेसिक नीड है वो फुलफिल नहीं हो पाएगी. ठीक है, जब जितना ज्यादा लार्ज फैमिली साइज होता है, पहले के जमाने में क्या था, 10, 7, 8, 9, 10 इतने चाइल्ड होते ही थे. ठीक है, बिकॉज अर्ली मैरिज होता था. ठीक है, रिक्रिएशनल एक्टिविटीज कुछ भी नहीं थी, तो जो आपका फर्टिलिटी रेट था, वुमेन फर्टिलिटी रेट वो हाई था, जिसके लिए, और जो इकोनॉमिकल स्टेटस था दैट इज वेरी पुअर. ओके, उससे क्या होता था, जो भी आपके चाइल्ड, उनकी प्रॉपर ग्रोथ नहीं हो पाती थी, उनके लिए प्रॉपरली रिसोर्स अवेलेबल नहीं हो पाते थे. ठीक है, उनकी हेल्थ अफेक्ट होती थी, उनका एजुकेशन स्टेटस अफेक्ट होता था. ओके, सिमिलरली अगर स्मॉल फैमिली नॉर्म्स है तो क्या होगा, पर कैपिटा जो पर्सन है, ठीक है, वो क्या होगा, इंक्रीज होगा. अगर पर पर्सन के पास, फॉर एग्जाम्पल, एक फैमिली में 10 मेंबर्स हैं और एक पर्सन अर्निंग है, ठीक है, फादर अर्न करता है, उसको मिलता है 50,000. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल 5 मेंबर्स है, ठीक है, 50,000 मिलता है. ठीक है, तो पर मेंबर्स कितना आ गया, 10,000. ठीक है, वहीं अगर 50,000 अर्निंग है और फैमिली मेंबर 3 मेंबर्स है, ठीक है, तो क्या होगा, पर कैपिटा इनकम क्या होगी, आपकी ज्यादा होगी. तो आप क्या कर सकते हो, अपना लिविंग स्टैंडर्ड मेंटेन कर सकते हो, अपनी जो डिमांड है, जो आपके यूजफुल थिंग्स है, आपको अवेलेबल करा सकते हो इजीली. ठीक है, नेक्स्ट है इनकम. दस द इनकम इन द फैमिली साइज लोअर पर कैपिटा इनकम, द लोअर पर कैपिटा इनकम लीड टू लो डोमेस्टिक सर्विस, सॉरी सेविंग लेसर रिसोर्सेज फॉर इकोनॉमिकल डेवलपमेंट, विच फर्दर लीड टू स्मॉल रेट ऑफ द इकोनॉमिक डेवलपमेंट ऑफ द फैमिली एंड कम्युनिटी. सी, अगर आपका स्मॉल फैमिली नॉर्म्स होगा तो आपकी सेविंग होगी, अगर लार्ज फैमिली नॉर्म होगा तो आपकी सेविंग नहीं होगी. ठीक है, अगर आपकी सेविंग नहीं होगी तो क्या होगा, आपकी इकोनॉमिकल डेवलपमेंट नहीं हो पाएगा, और वो कहीं ना कहीं आपकी कम्युनिटी और आपके नेशन में अफेक्ट करता है. ठीक है, जितने ज्यादा आप स्मॉल फैमिली होगा, आप सेविंग अच्छे से कर सकते हो, चाइल्ड को इन फ्यूचर में अच्छी एजुकेशन दे सकते हो, कोर्सेज करवा सकते हैं, ठीक है, उसकी अच्छी हेल्थ मेंटेन कर सकते हैं, कोई भी इमरजेंसी सिचुएशन हो तो इजीली आपके पास वो इकोनॉमी आपकी यूजफुल होती है. अगर आपके लार्ज फैमिली नॉर्म्स है तो क्या होगा, इकोनॉमी पुअर हो जाएगी, पुअर इकोनॉमी की वजह से, फैमिली की वजह से आप सेविंग नहीं कर सकते. ठीक है, जब आपको इमरजेंसी में कोई नीड है तो आपको किसी से लेना पड़ेगा. ठीक है, या फिर आप फुलफिलमेंट नहीं कर सकते अपनी फैमिली की रिक्वायरमेंट को. नेक्स्ट है न्यूट्रिशन. ओके, एन इंक्रीज इन द फैमिली साइज रिजल्ट इन द डिक्रीज इन पर कैपिटा फूड एंड द न्यूट्रिशन एंड द हेल्थ स्टैंडर्ड. डेफिनेटली अगर पुअर लार्ज फैमिली साइज होगा तो न्यूट्रिशन स्टेटस भी डिक्रीज होगा. ठीक है, पर मेंबर को जो न्यूट्रिशन जाना चाहिए वो न्यूट्रिशन उतना अमाउंट में उनको प्रोवाइड नहीं हो पाएगा. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल एक पर्सन है जो अर्निंग करता है, ठीक है, उसका जो फैमिली साइज है वो लार्ज है, 6 और 7 मेंबर्स हैं, उसके 5 चाइल्ड हैं, 2 पर्सन हैं,
हस्बैंड वाइफ और फाइव चाइल्ड, सो कितने हो गए, टोटल 7 मेंबर्स हो गए, ठीक है। तो 7 मेंबर्स के लिए उसे प्रॉपर न्यूट्रिशन की रिसोर्सेस अवेलेबल करनी होगी, ठीक है, जिसमें इसके बाद क्या होगा, उसे मोर बर्डन होगा। अगर बहुत अच्छा उसका इकोनॉमिकल स्टेटस नहीं है, इनकी जॉब बहुत अच्छी नहीं करता है, तो जो एक्चुअल रिक्वायरमेंट है न्यूट्रिशन की हमारी बॉडी में, वो फुलफिल नहीं कर पाएगा अपने चाइल्ड की, इज बिकॉज ऑफ देयर पुअर इकोनॉमिकल स्टेटस। जस्ट बिकॉज इकोनॉमिकल स्टेटस पुअर क्यों है, क्योंकि लार्ज फैमिली साइज है, ठीक है। जितना फैमिली साइज होगा उतनी न्यूट्रिशन डिमांड इंक्रीज होंगी, ठीक है, उतनी हेल्थ डिमांड इंक्रीज होंगी। देन द हेल्थ, द लार्ज मोबिलिटी एंड द मोर्टैलिटी अमंगेस्ट द मदर एंड द चिल्ड्रन, ठीक है। आपको पता होगा एट प्रेजेंट टाइम ऑल्सो इंडियन स्पेशली द मैटरनल मोर्टैलिटी एंड द इन्फेंट मोर्टैलिटी रेट इज वेरी हाई, ठीक है, एज कंपेरिजन टू अनदर कंट्री। इन लास्ट वीडियो आई टोल्ड यू द करेंट मोर्टैलिटी रेट एंड द इन्फेंट मोर्टैलिटी रेट, ओके। सो दिस इज एक्चुअली द इन्फेंट मोर्टैलिटी रेट एंड द मैटरनल मोर्टैलिटी रेट इज वन ऑफ द कॉज ऑफ द लार्ज फैमिली साइज, ओके। और लार्ज फैमिली साइज क्यों हुआ है, अनअवेयरनेस की वजह से, नॉलेज नहीं है, एंड अनइक्वालिटी, जेंडर अनइक्वालिटी है हमारी सोसाइटी में, इसके अलावा वुमेन एम्पावरमेंट नहीं है, ठीक है। सो द अर्ली मैरिज फॉलो द टू अर्ली प्रेगनेंसी और टू मैनी चिल्ड्रन टिल एडवांस रिप्रोडक्टिव एज ऑफ द मदर अफेक्ट द हेल्थ ऑफ द मदर एज वेल एज द चाइल्ड, ठीक है। सो अर्ली मैरिज, अभी तो मैरिज बहुत कम एरियाज है इंडिया में जहाँ पे अर्ली मैरिज की जाती है, अदरवाइज अर्ली मैरिज पहले क्या था, बहुत ज्यादा पहले अर्ली मैरिज हो जाती थी, 13 ईयर में एक गर्ल की मैरिज करा दी जाती थी, और आपका जो यानी जो मेल पार्टनर था उनमें 17 ईयर 16 ईयर में उनकी शादी करवाई दी जाती थी, या 15 ईयर में शादी करवाई जाती थी, ठीक है। तो उनका जो फर्टाइल पीरियड था वो क्या था, लार्ज था, 10 to 15 ईयर ज्यादा था, 10 ईयर इवन ले सकते हैं 10 ईयर ज्यादा था एज कम्पेरिजन टू नॉर्मल मैरिज टाइम के, ठीक है, जिसकी वजह से क्या हो, और एज वेल एज उस टाइम पे क्या था, नॉलेज नहीं था, और वुमन जो भी जेंडर अनइक्वालिटी अब भी प्रेजेंट है, लेकिन फिर भी अब भी क्या हो गया है, वुमन एम्पावरमेंट आ गई है, अवेयरनेस आ गई है, वुमन अपने लिए स्टैंड ले पाती हैं, ठीक है। पहले क्या था, स्टैंड नहीं लिया जाता था, उनको लैक ऑफ नॉलेज था, दे आर नॉट अवेयर रिगार्डिंग देयर ओन हेल्थ, ठीक है। पर ईयर वो क्या करती थी, फर्टाइल करती थी, पर ईयर उनका बेबी होता था, ठीक है। अगर पर ईयर बेबी होगा तो क्या होगा, 5 or 6 बेबीज होंगे, तो इट विल बी डायरेक्टली अफेक्ट टू द मदर हेल्थ, जितना उसकी बॉडी में अनदर चाइल्ड को एक बार चाइल्ड बेयर करने के बाद अनदर चाइल्ड बेयर करने की प्रोसेसिंग में जाने के लिए हमारी बॉडी को, हमारी बॉडी का जो न्यूट्रिशनल स्टेटस है वो मेंटेन होना जरूरी है, ठीक है। इसीलिए हम कहते हैं दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट टू मेंटेन द गैप इन बिटवीन द टू चाइल्ड, understood, okay। So जितना ज्यादा means early marriage होगा उतना fertile period बढ़ेगा, और जितना fertile period बढ़ेगा उतना mother की health को risk होगा, as well as baby क्या होगा, malnourished पर भी होगा। अगर mother का health proper नहीं है तो baby अगर conceived ने कर लिया है तो उसे proper nutrition provide नहीं होगा, तो baby क्या होगा, malnourished होगा। Due to of that reason cause the increased maternal mortality and infant mortality rate, ठीक है। तो आपका लार्ज फैमिली साइज आपकी हेल्थ में भी अफेक्ट करता है। नाउ द देन द एजुकेशन, ओके, द फैमिली साइज इज सीन टू बी रिलेटेड टू एजुकेशन, वेयर द मदर एजुकेशन इज अ हाई, द फैमिली साइज यूजुअली स्मॉलर देन द इन्फेंट मोर्टैलिटी इज आल्सो लोअर। सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, नाउ अ डेज द मदर एज कंपैरिजन दिखेगा प्रीवियस टाइम के, तो नाउ द वुमेन वुमेन में क्या होता है, सेल्फ अवेयरनेस आ गए, दे आर अवेयर रिगार्डिंग देयर हेल्थ, दे आर टेकिंग एक्शन टू मेंटेन देयर हेल्थ, ओके। जहाँ पे जो फीमेल एजुकेटेड होती हैं वहाँ पे फैमिली साइज क्या होता है, स्मॉल होता है, स्मॉल फैमिली साइज होगा तो क्या होगा, इजीली वो अपने बेबी में फोकस कर सकती है, उसकी हेल्थ को मेंटेन कर सकती है, ठीक है, एज वेल एज मदर की हेल्थ भी मेंटेन रहती है। तो एजुकेशन क्या करता है, इज अ मेजर रोल ऑफ द फर्टिलिटी, ओके। Then the hazards of large and unplanned family. So what are the hazards of large unplanned family? Too early marriages lead to hazard and pregnancy and childbirth. जितना जल्दी मैरिज होता है वो क्या करता है, हजार्ड्स करता है, अफेक्ट करता है, हार्मफुल अफेक्ट करता है, ठीक है, जिसमें आपके प्रेगनेंसी एंड चाइल्ड बर्थ में
Why? Because early marriage होगा, each year fertile होगा, as I told already to you, okay? तो each year marriage होगा, means early marriage होगा 13-14 में fertile rate increase जाएगा, fertile जो period है, reproductive का जो period है mother का, वो increase हो जाएगा, ठीक है? जितना ज़्यादा increase होगा, pregnancy उतनी ज़्यादा होगी, और babies में उतनी ज़्यादा problems होगी. For example, abortion हो सकता है, ठीक है? टीनेजर प्रेगनेंसी में स्टिल बर्थ हो सकती है, प्रीमैच्योर बर्थ हो सकती है, इंक्रीज चांस ऑफ डेवलप कैंसर ऑफ द सर्विक्स एंड आल्सो डिसकंटिन्यू ऑफ द जॉब एंड एजुकेशन. इसकी वजह से मदर क्या डिसकंटिन्यू करती है अपनी जॉब को, अपनी एजुकेशन कंप्लीट नहीं कर पाती है. द वन ऑफ द कॉज इज अ अर्ली मैरिज, ठीक है, टू अर्ली मैरिज. नेक्स्ट मदर टू फ्रिक्वेंटली प्रेगनेंसी टू लीड द लो बर्थ वेट कैंसर ऑल्सो इकोनॉमिकल hardship, parents' attention is divided among the children. ठीक है, so frequently कर pregnancy होती है, frequency यानी continuous each यानी mother क्या कर रही है, fertile कर रही है, baby deliver कर रही है, तो baby क्या होगा, low birth weight होगा, it may be having a chance of the cancer. okay, economically hardship होगा, hardship यानी कि harshness होगी economically बहुत ज़्यादा. देखो each year mother अगर bear down कर रही है तो ईच ईयर मदर की हेल्थ को मेंटेन करने के लिए भी इकोनॉमी अच्छी होनी चाहिए, ईच ईयर मदर की डिलीवरी करने के लिए भी इकोनॉमी अच्छी होनी चाहिए, इन केस मदर का एलएससीएस हुआ है तो ज्यादा इकोनॉमिकल यूज होगा. ठीक है, इसके अलावा देखो सिर्फ डिलीवरी में, सिर्फ डिलीवरी नहीं होती है, डिलीवरी में आपको इन्वेस्टिगेशन कराने हैं, मदर को अच्छा न्यूट्रिशन देना है, एक्स्ट्रा न्यूट्रिशन देना है, मदर को सप्लीमेंट्री प्रोवाइड करनी है, उसके लिए आपके पास इकोनॉमिकल स्टेटस अच्छा होना चाहिए. ठीक है, सो इट इज अ काइंड ऑफ द हार्डशिप. If the mother are frequently pregnant each year, okay, the parent attention is divided among the children. और parents क्या होता है, जितने ज़्यादा child होंगे, उनका जो attention है child में, वो क्या होता है, divide होता रहेगा. वो properly अपने child को focus नहीं कर पाएंगे. Okay, too many pregnancy also lead to unhappy and the disharmony in the family and difficulty in providing a proper education to children. ठीक है, तो जितनी ज़्यादा pregnancy होती है, उतनी ज़्यादा क्या होता है, unhappiness होती है. क्योंकि उतना ज्यादा ओवर बर्डन होता है, जितना ज्यादा फैमिली बर्डन होगा, पैसे क्या होगा, फैमिली इन्वायरमेंट अनहैप्पीनेस होगा. अगर आपकी फैमिली इकोनॉमिकल स्टेटस अच्छा नहीं है, लार्ज फैमिली साइज है, अपनी फैमिली को आप उसके रिक्वायरमेंट को फुलफिल नहीं कर पा रहे हो, तो क्या होगा, आपकी जो हैप्पीनेस है वो अनहैप्पीनेस में कन्वर्ट हो जाएगी. एंड ऑल्सो यू आर फेसिंग सो मेनी डिफिकल्टीज डे बाई डे इन योर लाइफ. जैसे जैसे आपकी बेबी ग्रो करेंगे, वैसे वैसे क्या होगा, वो लार्ज फैमिली साइज पर डे आपके लिए एक खासनेस सिचुएशन आ जाएगा. ठीक है, difficulty in providing a proper education to the children. आप अपने child को आप properly educate भी नहीं कर सकते हो. ठीक है, अगर two child हैं, आप single child हैं, तो आप जितना हो सके means आप completely focus करते हो child पे, उसके growth में, उसके development में, उसकी learning में, ठीक है, उसके education में. जितना small family norm होगा तो economy अच्छी होगी, आप उसको अच्छे school में learn करवा सकते हो, ठीक है, उसकी admission कर सकते हो. इसके अलावा जब मीन्स इन द एल्डर एज, नॉट इन एल्डर बट इन एडोलसेंट एज, आप उसे फाइनेंशियली सपोर्ट कर सकते हो. ठीक है, द लेट प्रेगनेंसी लीड टू लूज सोशल स्टेटस एंड ऑल्सो कंजेनाइटल एबनॉर्मलिटी. एंड अगर लेट प्रेगनेंसीज होती हैं तो क्या होता है, एक तो सोशल स्टेटस लूज होता है, बट नाउअडेज एक्चुअली लेट प्रेगनेंसी इज मोर. ओके, एंड yes, this is the having a congenital, the chances of the congenital abnormality after the 30 year of age if the mother are doing the bend down process. ठीक है, जैसे congenital abnormality के लिए आपने देखा होगा, मदर जिनका एज 30 से अबव होता है, जनरली वी आर एडवाइज टू द मदर टू डू द जेनेटिक स्क्रीनिंग, ओके, टू फाइंड आउट द एनी congenital abnormality. फॉर एग्जाम्पल जैसे MR है, ये डाउन सिंड्रोम है, ये थैलेसीमिया है, सिकल सेल एनीमिया है. ठीक है, तो ये सारी डिजीज के आपके हाइरेडिटीज हैं, जेनेटिक कंडीशन से कंजेनिटल एबनॉर्मलिटीज दी हैं, जैसे क्लेफ्ट क्या है, क्लेफ्ट पैलेट है, न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट है, स्पाइनल बिफिडा है. जितने भी एबनॉर्मलिटी आते हैं जनरली क्या होते हैं, आपके आफ्टर 30 ऑफ द एज इफ द मदर आर डूइंग द बेयर डाउन प्रोसेस हैविंग अ मोर चांस ऑफ दिस कंजेनिटल एबनॉर्मलिटी रादर देन द इन योर नॉर्मल मैरिटल एज, जो आपकी नॉर्मल मैरिटल एज आफ्टर 18 इयर्स. ओके, then the advantages of the adopting small family norms. So if the family are adopting the small family norm, small family norms, so what are the advantages? Okay, advantage is there is so many benefits and advantages to adopt the small family norms. The planning for a family start from marriage at the proper age. So iski planning hame kab se karni chahiye ki marriage proper age mein hona chahiye.
ठीक है, सेफेस्ट टाइम फॉर प्रेगनेंसी हेल्प फॉर बोथ मदर एंड चाइल्ड। ओके, तो सेफेस्ट टाइम होना चाहिए प्रेगनेंसी का बिटवीन 20 to 30 years। ओके, द रीजनेबल गैप इन बिटवीन टू चाइल्ड इज मिनिमम 3 years। ओके, विल गिव अ मदर, जिससे क्या होता है मदर को क्या मिलता है, सफिशियंट रिप्लेसिंग हर बॉडी न्यूट्रिएंट्स डिप्लीटेड ड्यूरिंग द अर्ली प्रेगनेंसी। जो उसकी अर्लियर प्रेगनेंसी यानी जो फर्स्ट प्रेगनेंसी से उसकी बॉडी में न्यूट्रिशन डेफिशिएंसीज आई है वो उसे रिप्लेस कर सके। 3 ईयर में क्या होगा, उसका रिप्लेसमेंट कंप्लीट हो जाएगा और वो अनदर बेड ऑन प्रोसेस के लिए रेडी रहेगी। ठीक है, और अगर आप क्या करते हो पर ईयर मदर बेड ऑन प्रोसेस करेगी दैट इट विल डायरेक्टली अफेक्ट टू द मदर एज वेल एज द चाइल्ड हेल्थ। ओके, हैविंग अ डिफरेंट काइंड ऑफ द एबनॉर्मलिटी एंड ऑल्सो कॉज ऑफ द इन्फेंट मोर्टैलिटी रेट एंड मैटरनल मोर्टैलिटी रेट। ओके, सो व्हाट आर द एडवांटेज फॉर द मदर, मेंटेन हर हेल्थ, उसकी हेल्थ क्या रहती है, मदर की हेल्थ मेंटेन रहता है। Loss of fear about the unwanted pregnancy. Okay, if you know about the small family norms and what are the methods to apply the small family norms like the contraceptive methods, तो क्या होगा, सबकी unwanted pregnancies नहीं होंगी। Less strain and worry due to the less children. अगर ज्यादा family size होगा तो generally क्या आता है, females में ही burdens आता है child के लिए। ठीक है, तो फीमेल्स में क्या होगा, स्ट्रेन ज्यादा नहीं होगा, वो वरी नहीं होगी, टेंस नहीं होगी और मींस चाइल्ड के बर्डन से। ठीक है, और इजीली अपने चाइल्ड में फोकस कर सकती है। मोर टाइम एंड एनर्जी फॉर चिल्ड्रन, अपने चाइल्ड के लिए उसके पास टाइम रहेगा और एनर्जी रहेगी, और जितना ज्यादा लार्ज साइज होगा उसके लिए चाइल्ड के लिए टाइम भी नहीं होगा और हर एक चाइल्ड को ईच इक्वल टाइम नहीं दे सकती है। ओके, हैव मोर टाइम फॉर द एजुकेशन वोकेशनल, तो क्या होगा, इसमें मोर टाइम है उसके लिए एजुकेशन, वो अपनी एजुकेशन कम्प्लीट कर सकती है और जो भी वो ऑक्यूपेशन करती है तो वो अपनी जॉब भी प्रॉपरली कर सकती है। बेटर जॉब अपॉर्चुनिटी, दे हैविंग आल्सो बेटर जॉब अपॉर्चुनिटी अगर मदर स्मॉल फैमिली नॉर्म्स अडॉप्ट करती है, कैन सेव द चाइल्ड और अपने चाइल्ड की हेल्थ को वो मेंटेन कर सकती है। ओके, एडवांटेज टू चाइल्ड इज चाइल्ड विल हैव अ कंडक्टिव एटमोसफेयर फॉर हिज प्रॉपर फिजिकल एंड द साइकोलॉजिकल ग्रोथ एंड द डेवलपमेंट। सो जो चाइल्ड की एक्चुअल साइकोलॉजिकल ग्रोथ एंड डेवलपमेंट हो रही है, फिजिकली एंड साइकोलॉजिकली जो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट हो रही है वो क्या होगी, उसके लिए एक प्रॉपर एटमोसफेयर मिलेगा। एटमोसफेयर का मतलब क्या है, देखो अगर किसी फैमिली का इकोनॉमिकल स्टेटस गुड है, ठीक है, तो वो अच्छे से न्यूट्रिशन प्रोवाइड कर सकते हैं चाइल्ड को, कोई इमरजेंसी कंडीशन आती है, कोई मेडिकल सिचुएशन है तो उसके लिए भी उनके पास इनफ फंड होगा। ठीक है, इसके अलावा वो अपनी बेबी में कम्प्लीटली फोकस कर सकते हैं, उसके ग्रोथ में, डेवलपमेंट में क्या एबनॉर्मलिटीज आ रही है। ठीक है, अपने चाइल्ड में फोकस करेंगे तो उसको मोर थिंग्स लर्न करा सकते हैं। ठीक है, उसकी एजुकेशन अच्छे से कर सकते हैं, दैट मीन कंप्लीट ग्रोथ माइंड और फिजिकली डेवलपमेंट के लिए जो एक सेफेस्ट एनवायरनमेंट है वो एक स्मॉल फैमिली नॉर्म्स में होता है। ठीक है, चाइल्ड गेट्स प्रॉपर न्यूट्रिशन, चाइल्ड को इतनी अच्छा न्यूट्रिशन मिलेगा, अच्छी एजुकेशन मिलेगी, पेरेंट्स उसे इजिली फोकस कर सकते, केयर करेंगे एंड लव करेंगे। ठीक है, फैमिली सपोर्ट मिलेगा। नाउ द एडवांटेज ऑफ द फादर इज फादर कैन प्रोवाइड द चिल्ड्रन विद अ बेटर एजुकेशन, कम्फर्ट, फूड, क्लॉथिंग, रिक्रिएशन। ठीक है, तो जनरली अगर फादर ही सिर्फ घर पे अर्निंग करता है, ठीक है, तो फादर को क्या बेनिफिट होते हैं, वो एक बेटर एजुकेशन प्रोवाइड कर सकता है अपने चाइल्ड को। ठीक है, अगर स्मॉल फैमिली हो, मैं सिंगल चाइल्ड है या टू चाइल्ड है, तो टू चाइल्ड के लिए वो अपनी मनी सेव भी कर सकता है, उनको प्रॉपर कम्फर्ट, फूड और क्लॉथिंग या फिर रिक्रिएशन एक्टिविटीज जो भी है उन्हें प्रोवाइड करा सकता है। ही विल बी मोर रिलैक्स एंड एंजॉय गुड हेल्थ, ठीक है, वो क्या होगा, मोर रिलैक्स रहेगा। ज्यादा फैमिली साइज होगा तो क्या होगा, जो भी पर्सन अर्न करता है, वेदर द मेल और वेदर द फीमेल, तो उनमें क्या आता है, बर्डन आता है, बिकॉज फिर आपका पर कैपिटा जो इनकम है दैट विल बी डिक्रीज। ठीक है, जो आपके रिसोर्सेज हैं वो आप अवेलेबल नहीं करवा सकते अपनी फैमिली में, जस्ट बिकॉज इकोनॉमिकल स्टेटस, इकोनॉमिकल स्टेटस ऐसा क्यों हुआ है, आपकी फैमिली साइज की वजह से। ही विल इम्प्रूव द लिविंग स्टैंडर्ड बेटर हेल्थ, तो अपनी जो लिविंग स्टैंडर्ड है उसे इम्प्रूव कर सकता है और बेटर हेल्थ अचीव कर सकता है। Okay. Now the advantage for the community is small family norm lead to conservation of the natural resources and saving. जितने ज्यादा family size कम होगा उतनी population क्या होगी, कम होगी, छोटे से ही हम बड़े की तरफ बढ़ते हैं। ठीक है, सो जितना family size कम होगा उतनी ही population कम होगी, जितनी population कम होगी उतने resources कम uses होंगे और saving ज्यादा होगी। Small family norms help the nation to have enough school, hospital and other basic services. अपन देखा होगा 90s, अगर हम 90s, 70s और 80s की बात करते हैं, that time we having a less facility, okay,
अकॉर्डिंग टू द पॉपुलेशन. अभी तो हम लोग एडवांस हो गए, ठीक है, हैविंग अ मोर हेल्थ फैसिलिटीज, बट फिर भी जितनी ज्यादा क्या होते हैं हेल्थ फैसिलिटी बढ़ेंगी, उतना कहते हैं ह्यूमन की जो हेल्थ है उसकी लाइफ है वो सेफ रहेगी, ठीक है. और हेल्थ फैसिलिटी अगर अवेलेबल नहीं होगी तो हेल्थ क्या होगी, सेफेस्ट नहीं रहेगी, हेल्थ मेंटेन नहीं हो पाएगी. तो जो आपके स्मॉल फैमिली नॉर्म्स, अगर आप स्मॉल फैमिली नॉर्म्स को अडॉप्ट करते हो तो उससे क्या होगा, पॉपुलेशन कम होगी. पॉपुलेशन कम होगी तो जितने आपके पास हॉस्पिटल अवेलेबल हैं वो आपका इनफ होगा अकॉर्डिंग टू योर पॉपुलेशन रेशियो, ठीक है. आपने देखा होगा इंडिया में पॉपुलेशन इतनी ज्यादा हाई है कि हमारे पास इतने हॉस्पिटल होने के बावजूद भी हम अपनी पॉपुलेशन को कंटिन्यूस पॉपुलेशन के लिए प्रॉपर हेल्थ सर्विसेज प्रोवाइड नहीं कर पाते हैं. अब भी क्या होता है कहीं ना कहीं एरियाज में हेल्थ सर्विसेज लैक होती है, ठीक है. एंड ऑल्सो द अदर बेसिक सर्विसेज, पॉपुलेशन जितना कम होगा नेशन का उतनी ज्यादा अवेबिलिटी होगी रिसोर्सेज की, जितनी ज्यादा अवेबिलिटी होगी रिसोर्स की उतनी ज्यादा अच्छी इकोनॉमिकल स्टैंडर्ड हमारा कंट्री का इंक्रीज होगा, ठीक है. स्मॉल फैमिली यील्ड मोर एम्प्लॉयमेंट, स्मॉल फैमिली नॉर्म्स होगा तो एम्प्लॉयमेंट भी मिलेगा. अब पॉपुलेशन इतनी ज्यादा है तो एम्प्लॉयमेंट कहाँ से मिलेगा. नाउअडेज आपने कितने भी अच्छा डिग्री लिया है, ठीक है, आप एज कंपेरिजन टू योर एजुकेशन क्वालिफिकेशन आप लेस सैलरी में वर्क करते हो, राइट. वट इज द रीजन बिहाइंड दैट, द रीजन बिहाइंड दैट द पॉपुलेशन. अगर आप उस पर्टिकुलर जॉब को लेस करते हो तो आपके पीछे 1000 पीपल्स खड़े हैं उस पर्टिकुलर जॉब को अचीव करने के लिए, लेने के लिए, ठीक है, जस्ट बिकॉज ऑफ द पॉपुलेशन. पॉपुलेशन आपकी जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है, जो स्टैंडर्ड है आपका, जो आपकी हेल्थ है, आपकी एजुकेशन, इकोनॉमिक है, इन सब में अफेक्ट करती है. ये तो हम भी बेसिक लेवल से सोच रहे हैं कि फैमिली की इकोनॉमी में अफेक्ट कर रही है या फैमिली के एजुकेशन में, न्यूट्रिशन में अफेक्ट कर रही है. सेम लाइक जैसे हमारी फैमिली है, हाउस एज लाइक और नेशन एक हाउस है, ठीक है, जिसमें क्या है इतने ज्यादा मेंबर्स है. अब जितनी ज्यादा पॉपुलेशन होगी उतनी ज्यादा मेंबर्स है आपके, जितने ज्यादा मेंबर्स है उतना रिसोर्सेज चाहिए, उतनी इकोनॉमी चाहिए. जैसे जैसे मेंबर बढ़ते रहेंगे रिसोर्सेज घटते रहेंगे, इकोनॉमी डिक्रीज होती रहेगी. सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, वी हैव टू कंट्रोल अवर पॉपुलेशन, ओके. नाउ द प्रैक्टिस फॉर द स्मॉल फैमिली नॉर्म्स इज स्मॉल फैमिली नॉर्म हैज टू बिकम अ वे ऑफ लाइफ, ठीक है. ये क्या आपका एक लाइफ का वे है, ठीक है. द गोल ऑफ द हेल्थ वर्कर शुड बी सप्लाई द नेसेसरी इंफॉर्मेशन, एजुकेशन एंड मोटिवेशन. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ओके, especially the community people, those are not aware regarding their small family norms and then regarding their health and all. Unko necessary information provide karna, unhe educate karna, unhe motivate karna small family norms ko adopt karne ke liye, usse accept karne ke liye, okay. Assess the client to evaluate the contraceptive information services. The contraceptive related jo bhi new information hai, jo bhi services hai, ya distributions hai, uske regarding aapko क्लाइंट को असेस करना, ओके. ऑल्सो यू हैव टू इनकरेज द फैमिली टू कंटिन्यू यूज द कॉन्ट्रासेप्टिव, ओके, टिल जब तक कि उनका फैमिली साइज कंप्लीट नहीं हो जाता, और फैमिली साइज कंप्लीट होने के बाद वो परमानेंट कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड को अप्लाई करें, ठीक है, यूज करें. द हेल्थ पर्सन शुड बी प्रॉपरली ट्रेन विद द प्रॉपर नॉलेज टू मोटिवेट. इसके लिए जो हेल्थ पर्सन है, सो बीइंग अ हेल्थ पर्सन यू हैव टू नो अबाउट द स्मॉल फैमिली नॉर्म्स, व्हाट आर द गोल्स, ओके, व्हाट आर द मेथड व्हिच आर अडॉप्टेड बाय द कम्युनिटी टू मेंटेन देयर फैमिली साइज. तो इसके लिए आपको नॉलेजेबल होना जरूरी है, सो दैट आप अपनी नॉलेज से कम्युनिटी को मोटिवेट कर सको, पीपल को मोटिवेट कर सको स्मॉल फैमिली नॉर्म्स को अडॉप्ट करने के लिए. द सर्विस एजेंसी शुड बी प्रॉपरली cared for effective implementation, monitoring and the evaluating of the contraceptive services. तो जो भी आपके services है, जो क्या करती है, distribution करती है, monitoring करती है, evaluate करती है contraceptive services को, वो क्या होनी चाहिए, properly geared होनी चाहिए. geared का मतलब होता है जैसे गाड़ी का इंजन होता है ना, उसके थ्रू हम सबसे क्या होता है कंट्रोल करते हैं, इवेलुएट करते हैं. एज इट इज क्या होना चाहिए, जो आपकी सर्विसेज है, एजेंसी सर्विस एजेंसी है, वो क्या होनी चाहिए, प्रॉपर मतलब गुड सुपरवाइजर होनी चाहिए, गुड क्वालिटेटिव क्वालिटेटिव सर्विसेज प्रोवाइड उसे करना है, सो दैट की
जो भी उसने प्रोवाइड किया नहीं, फोकसिंग होनी चाहिए इनकी, जो भी उसने इम्प्लीमेंट किया है कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड जो डिस्ट्रीब्यूट किया कम्युनिटी को, उसे उसे प्रॉपरली मॉनिटरेट करना है, ठीक है, कि वेदर द कम्युनिटी आर यूटिलाइजिंग द कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड और नॉट. हम तो जाते हैं कम्युनिटी में और वी आर प्रोवाइडिंग अ हेल्थ एजुकेशन टू द कम्युनिटी, बट ये डिपेंड करता है कम्युनिटी पीपल में कि उन्हें कितना अंडरस्टूड हुआ, और जितना उन्हें अंडरस्टूड हुआ वो अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में उसे अप्लाई कर रहे हैं नहीं. सो उसके लिए जो आपके एजेंसीज है वो क्या करें, कंटिन्यू कम्युनिटी को मॉनिटरिंग करें एज वेल एज इवेलुएट करें कॉन्ट्रासेप्टिव सर्विसेज को, कितनी कॉन्ट्रासेप्टिव सर्विसेज यूज की जा रही है, ठीक है. द इफेक्टिव डिलीवरी ऑफ द कॉन्ट्रासेप्टिव सर्विसेज एट द डोर स्टेप ऑफ द कपल्स, ठीक है. तो आपकी जो कॉन्ट्रासेप्टिव सर्विसेज है वो क्या होनी चाहिए, डोर स्टेप होनी चाहिए. जैसे फॉर एग्जाम्पल अपने कहा गवर्नमेंट में जो कॉन्डम्स होते हैं या फिर जो कॉपर्टी होती है या टोबैको में जो वैसेक्टिंग का प्रोसीजर अप्लाई किया जाता है वो फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, राइट, और वो डिस्ट्रीब्यूशन में फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाता है. इसके अलावा जो हेल्थ वर्कर्स मेल फीमेल हेल्थ वर्कर्स या फिर जो आशाएं वगैरह होती है वो भी डोर टू डोर जो उनका विलेज एरियाज है वहां पे उन्हें डिस्ट्रीब्यूट करवाती है, अगर ट्रांसपोर्ट स्पेशली वेयर द ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी इज नॉट अवेलेबल, जैसे हिल एरियाज है वहाँ पर ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी अवेलेबल नहीं होती तो लोग नहीं आते हैं, उन्हें बहुत ज्यादा पैदल चलना होता है 5 to 10 किलोमीटर चल के फिर वो ज्यादा हॉस्पिटल में आते हैं. जनरली दे आर अवॉइडिंग द हेल्थ फैसिलिटी, उन्हें बहुत ज्यादा क्रोनिक कंडीशन होगी तभी वो हॉस्पिटल में आते हैं. तो ऐसे जगह में ये कर रखा है गवर्नमेंट ने जो हेल्थ वर्कर्स जैसे मेल और फीमेल हेल्थ वर्कर्स है, प्लेस हेल्थ वर्कर्स है या जो आशाएं होती है, ठीक है, उनके थ्रू कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड डिस्ट्रीब्यूट करवाए जाते हैं उनके पर्टिकुलर प्लेस में, ठीक है, जिस पर्टिकुलर प्लेस के वो अपॉइंट किए गए, सो दैट कि डोर टू डोर हम कॉन्ट्रासेप्टिव सर्विसेज प्रोवाइड कर सके. सो कॉन्ट्रासेप्टिव सर्विस जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो इफेक्टिवली होना चाहिए. प्रमोटिंग एक्सेप्टिंग फैमिली प्लानिंग द IMR हैज टू बी ब्राउट डाउन, ठीक है. जितना ज्यादा हम प्रमोट करेंगे फैमिली प्लानिंग को, जितना ज्यादा एक्सेप्टेंस होगी फैमिली प्लानिंग की, उतनी ज्यादा हमारे इन्फेंट मोर्टालिटी रेट क्या होगा, डिक्रीज होगा, एज वेल एज मैटरनल मोर्टालिटी रेट. ओके, सो दीज आर द प्रैक्टिस फॉर द स्मॉल फैमिली नॉर्म्स. नाउ द एफर्ट आर बींग मेड इन टू वेज, तो टू वेज से हम एफर्ट देते हैं. द फर्स्ट वेज अवेयरनेस, द इन्फॉर्मेशन एंड सर्विस टू द पीपल, हम पीपल को अवेयर करते हैं, उन्हें इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं, नॉलेज प्रोवाइड करते हैं रिगार्डिंग द सर्विसेज का, कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड का, यूजेस का, उसकी इम्पोर्टेंस का, ठीक है, साइड इफेक्ट्स का, ऑल दिस थिंग वी हैव टू प्रोवाइड द इन्फॉर्मेशन टू द कम्युनिटी सो दैट कि वो उसे अडेप्ट करें. सेकेंड इज चेंज द एसोसिएटेड एनवायरमेंट फैक्टर्स, एग्जाम्पल इंक्रीज द फीमेल लिटरेसी स्टेटस ऑफ द वुमेन एम्पावर्ड कंडीशन. तो जो हमारे एसोसिएटेड फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से हमारा स्मॉल फैमिली नॉर्म्स अडॉप्ट नहीं हो पा रहा, तो इसमें सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर क्या है, फीमेल फर्टाइल रेट किस में देखते हैं, फीमेल में देखते हैं. तो फीमेल क्या है, सेंटर पॉइंट है, ठीक. अगर फीमेल एजुकेटेड होगी, वेल एजुकेटेड होगी, तो क्या होगी, अपनी ओन हेल्थ के लिए ऑरियंटेड होगी, ठीक है, तो वो अपने लिए स्टैंड ले सकती है, ठीक है. इसीलिए जो फीमेल्स अभी क्या है, जनरली वी आर फोकसिंग ऑन द जेंडर इक्वालिटी, ठीक है, कि जितना मेल को दिया जाता है, जितनी प्रेफरेंस दी जाती है, कि जो भी राइट्स है मेल्स के, वही क्या है, फीमेल्स के भी राइट्स है. हमारी सोसाइटी में क्या है, फीमेल्स को डोमिनेट किया जाता है, मेल के थ्रू डोमिनेट किया जाता है, राइट. तो फीमेल को अपग्रेड करने के लिए उसकी लिटरेसी रेट को बढ़ाया गया, वुमेन्स को एम्पावर किया गया, उन्हें सेल्फ अवेयर कराया गया उसकी हेल्थ से, ठीक है, सो दैट की अपनी हेल्थ के लिए वो स्ट्रेंथ ले सकती. अगर फीमेल फैमिली, क्योंकि फीमेल क्या होती है, फैमिली का स्ट्रॉन्ग पार्ट होती है, ठीक है, फीमेल ही फैमिली को मोटिवेट भी करती है, फीमेल बेयर डाउन प्रोसेस करती है, अपनी चाइल्ड को फोकस करती है, ठीक है, अपने होल जो फैमिली है उसकी हेल्थ को मेंटेन भी फीमेल के थ्रू किया जाता है. सो द इम्पॉर्टेंट फोकस इज द फीमेल. तो फीमेल का लिटरेसी जो रेट है उसे डिक्रीज किया गया इलिटरेसी रेट को, ठीक है, और उसकी लिटरेसी बढ़ाई गई, उसके जो स्टेटस है उसे अपग्रेड किया गया इक्वालिटी देके, और एम्पावर वुमेन एम्पावरमेंट पे फोकस किया गया, ठीक है. नाउ द बैरियर, अब ऐसे कौन से थिंग्स है, कौन से फैक्टर्स है जो स्मॉल फैमिली नॉर्म्स को अफेक्ट करते हैं. फर्स्ट इज रिलीजियस पॉइंट, डिजायरिंग अ सन, ठीक है, आपने देखा होगा स्पेशली इन इंडिया प्रेफरेंस गिविंग ओनली अ मेल चाइल्ड. ओके, तो मेल चाइल्ड के लिए क्या होता है,
फीमेल फिटोसाइड क्या आता है, फीमेल इन्फेंटोफिटोसाइड क्या आता है, ठीक है, जिसकी वजह से फीमेल्स की हेल्थ इफेक्ट होती है. ओके, चाइल्ड कंसीडर सोशल सिक्योरिटी एट ओल्ड एज, चाइल्ड को लिया जाता है कि हाँ ये मेरे बुढ़ापे में मेरा सहारा है, कोई किसी का बुढ़ापे में सहारा नहीं होता है. ओके, हर कोई अपनी ओन लाइफ जीता, हमें नहीं पता कि हमारी लाइफ कितनी ज्यादा है. सो वी आर अवेयर द कम्युनिटी दैट इज दिस इज नॉट अ कंसीडर योर सोशल सिक्योरिटी. ओके, वी आर जस्ट प्रोवाइड द we are just provide to our child to maintain their health to grow up normally. okay, a good education provide kar rahe hain. okay, we should not consider a child as a, your old age security. old age security focus kiya jati hai na, so generally preference wahan pe kiya jata hai male ko, because old age ka preference ki baat aati hai, they are thinking like jo male person hote hain, yani jo male child hai, theek hai, unke jo son hai तो उनके साथ हमेशा रहेगा, जो फीमेल चाइल्ड है वो अनदर हाउस चले जाएंगे. ठीक है, तो दीज आर एक्चुअली अ बैरियर, ये हमारी सोशल स्टिग्मास हैं. मैं इससे एथिकल अनइजीनेस अबाउट द एमटीपी, ठीक है, एथिकल अनइजीनेस मीन्स होता है कि फीमेल्स क्या होती है, कंफर्टेबल नहीं होती है एथिकली एमटीपी के लिए, मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी के लिए. ठीक है, और कई बार क्या होता है, अनएथिकली एमटीपीज करवाए जाते हैं, जैसे फीमेल है, फीमेल चाइल्ड है, तो उसकी एमटीपी कर दो, नो हमें फीमेल चाइल्ड नहीं चाहिए. ठीक है, या फिर अनवांटेड प्रेगनेंसी है तो मदर क्या करती है, एमटीपी किट ले लेती है, अपने सेल्फ मेडिकेशन करती है. ठीक है, तो वो अनएथिकल है. ठीक है, और जो एथिकली एमटीपीज कराई जाती है उसके लिए फीमेल क्या होती है, थोड़ी फेयर होता है उन्हें. ठीक है, वो उनके लिए अनइजियर होता है. death rate of infant is high, so death rate jo hai for infant ka that is very high. okay, lack of recreational, ab jitni zyada death hogi utna kya hoga, either child ki demand hogi, right? so death kis wajah se hua, female ki health ki wajah se, they are not focusing on the female health, wo focus kis pe karte hain, the child, child die ho gaya, okay next year dobara female जब आपके अर्ली मैरिज हुआ करता था तो वहां पे उस टाइम पे रिक्रिएशन एक्टिविटीज भी नहीं थी, पीपल्स इन्वॉल्व नहीं होते थे इनडोर आउटडोर गेम्स में, ये टेलीविजन अनाउंस में, बहुत कम लोगों के घरों में टेलीविजन हुआ करते थे, पार्टीज नहीं होती थी, गैदरिंग नहीं होते थे, या फिर मीन्स इंजॉय नहीं करते थे, लाइफ नहीं जीते थे, सिर्फ अपने फैमिली तक फोकस थे. ठीक है, सो ये सारे क्या है, दीज आर द बैरियर्स ऑफ द स्मॉल फैमिली नॉर्म्स. ऑर्डर टू रिमूव द बैरियर गवर्नमेंट शुड टेक सर्टेन मेजर, तो जिसके लिए गवर्नमेंट ने कुछ मेजर्स लिए हैं टू प्रिवेंट दिस बैरियर, फर्स्ट इज प्रोवाइड अ रिक्रिएशनल फैसिलिटी. ठीक है, तो रिक्रिएशनल फैसिलिटी, हम रिक्रिएशनल फैसिलिटी की बात करते हैं, रिक्रिएशनल फैसिलिटी आपकी होती है फिजिकल, सोशल और कैंपिंग और आउटडोर्स. ठीक है, तो फिजिकल में जैसे आपके स्पोर्ट्स में इन्वॉल्व होते हैं, गेम्स से आते हैं, फिटनेस से, बहुत अब तो सब लोग क्या है फिटनेस में इन्वॉल्व हो गया, किसी के पास इतनी किसी चीज के लिए टाइम नहीं. सोशल इज आर सोशल में जैसे पार्टीज करना, केटी पार्टीज करना, ठीक है, बैंकेट जाना, ठीक है, या फिर कैंपिंग एंड आउटडोर्स में से कैंप करना, डे कैंप करना, आउटडोर कैंप्स करना, ठीक है, या फिर टूर करना, ट्रिप करना, तो ये सब क्या हमारी जो लाइफ स्टाइल है इस तरह से मॉडिफाई हो चुका है. ठीक है, एजुकेट द पुअर एंड इलिटरेट रिगार्डिंग द स्मॉल फैमिली, जो पुअर पीपल्स है, जो इलिटरेट पीपल्स है, उन्हें एजुकेट करना स्मॉल फैमिली नॉर्म्स के रिगार्डिंग. वॉलेंट्री मैटर्निटी ऑफ वुमेन शुड हैव अ प्रॉपर प्लेस ऑफ इंफॉर्मेशन, जहाँ पे वॉलेंट्री मैटर्निटी, जहाँ पे मतलब वॉलेंट्री जो फीमेल्स हैं वो गैदर होती हैं, वहाँ पे उन्हें कहते हैं प्रॉपरली इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना, उन्हें एम्पावर करना. ठीक है, सो दैट की अपनी हेल्थ पे स्टैंड ले सके. मेक फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम अ पीपल प्रोग्राम, फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम को पीपल प्रोग्राम बनाना, हर एक को इस बारे में अवेयरनेस होनी चाहिए. ठीक है, नाउ वी डिस्कस अबाउट द अदर टॉपिक दैट इज द फर्टिलिटी. So what is the fertility?
Fertility, actually, it is the ability of the people or the animal to produce the healthy offspring. Okay, ये ability होती है जो भी आपके living organism है, they are producing the healthy offspring. ठीक है, और another word में आप कह सकते हो, the fertility is the ability to have a baby into the or to have a baby or the or to reproduce. ठीक है, तो फर्टिलिटी क्या है, एक ऐसी एबिलिटी है जिसमें आपको पता है फर्टाइल होता है बेबी और फिर रिप्रोड्यूस्ड होता है. ठीक है, फर्टिलिटी रेट, अगर हम कम्युनिटी की बात करें, जनरली वी आर फोकसिंग ऑन द फर्टिलिटी रेट. तो फर्टिलिटी रेट आपका जनरली देखा जाता है वुमेन्स का, ठीक है, इन बिटवीन टू 14 to 44 एंड समवेयर रिटर्न द 49 ऑफ एज. ठीक है, तो अगर फर्टिलिटी रेट इज द एक्चुअल बियरिंग ऑफ चिल्ड्रन, और अनदर इट मीन द नंबर ऑफ द बर्ड दैट हैपेंड ड्यूरिंग अ सर्टेन टाइम पीरियड इन द स्पेसिफिक लोकेशन. तो किसी फर्टिलिटी रेट का मतलब होता है किसी स्पेसिफिक लोकेशन में, किसी स्पेसिफिक टाइम पीरियड में कितना बर्थ हुआ है, कितने नंबर ऑफ बर्ड हुई है पर वुमेन्स के थ्रू, वो कि आपका फर्टिलिटी रेट है. ओके, सो फर्टिलिटी और फर्टिलिटी रेट को कौन सी चीजें अफेक्ट करती है, एज एट मैरिटल, ड्यूरेशन ऑफ मैरिज लाइफ, फेसिंग ऑफ चिल्ड्रन, एजुकेशन, इकोनॉमिकल स्टेटस, कास्ट, रिलीजन, लोकेशन, फैमिली प्लान. सो वन बाय वन वी विल डिस्कस. इन दैट द फर्स्ट इज द एज ऑफ मैरिज. ठीक है, आई ऑलरेडी डिस्कस रिगार्डिंग दिस वन दैट अर्ली एज होगा तो क्या होगा, हाई फैमिली साइज होगा. ठीक है, लो एज, हाई लेवल ऑफ फर्टिलिटी, डेफिनेटली फीमेल एज फ्रॉम 15 to 18, मेल एज फ्रॉम 18 to 21. तो अगर अर्ली एज मैरिज होती है तो फर्टिलिटी जो पीरियड है वो बढ़ जाता है. ठीक है, सेकेंड है ड्यूरेशन ऑफ मैरिज लाइफ. अगर फर्स्ट 10 to 15 ईयर्स ऑफ मैरिज लाइफ मेजोरिटी ऑफ बर्थ होती है आपकी. ठीक है, तो जो आपके फर्स्ट 10 to 15 ईयर जिसके ज्यादा हो गए, फॉर एग्जाम्पल अर्ली मैरिज हुआ है, तो उसको जो फर्टाइल पीरियड है वो और ज्यादा बढ़ गया है, जिसमें से जो फर्स्ट 5 to 10 होते हैं वो मोर हैव डिजायर इफेक्ट होते हैं. ठीक है, डिजायर इफेक्ट होते हैं किसके, बेबीज के, मोर चांसेस होते हैं बेबी कंसीविंग के. तो उस टाइम पे आपको क्या करना है, टू अवेयर द पीपल टू मेंटेन द स्पेसिंग बिटवीन द टू चाइल्ड. ओके, स्टरलाइज ऑपरेशन आफ्टर कंप्लीटिंग फैमिली, और जैसे उनके फैमिली कंप्लीट कर दी, टू चाइल्ड, सेकेंड चाइल्ड 3 ईयर कंप्लीट कर जाए, देन दे विल बी, मीन्स उसके बाद वो permanent tubectomy or vasectomy कर पा सकते हैं. Spacing of children, the couple are advised to keep the spacing 2 to 3 years by using the spacing method, so fertility will be reduced. तो spacing method 2 to 3 years के लिए आपको space रखना है two child के बीच में, जिससे आपका fertility rate automatically reduce जाएगा. Okay? Education, the fertility related with education, inverse related to education status. तो आपका education क्या करती है? अगर एजुकेशन पुअर होगी तो फर्टिलिटी रेट हाई होगा, फर्टिलिटी रेट हाई होगा तो ऑटोमेटिकली एजुकेशन पुअर होगा. अगर देखो, कहने का मतलब ये है, फॉर एग्जांपल फैमिली में मेंबर्स जो है, मदर एंड फादर बोथ आर इलिटरेट, उन्हें नहीं पता है स्मॉल फैमिली नॉर्म्स क्या है, कॉन्ट्रासेप्टिव क्या है, हाउ दे विल यूज, इफ दे आर नॉट अवेयर रिगार्डिंग ऑल दिस थिंग. ठीक है, तो उनके क्या होगा, फर्टिलिटी रेट इंक्रीज होता रहेगा. उन्हें नहीं पता कि मदर की हेल्थ मेंटेन करनी है, वो पर या ब्रथ नहीं कर सकती, आई डोंट नो. ईच ईयर क्या होगा, बर्थ होगा, फर्टिलिटी रेट इंक्रीज होगा. फर्टिलिटी रेट इंक्रीज होगा तो अगेन क्या होगा, अपने बच्चों को अच्छे एजुकेशन नहीं दे सकते हैं. एजुकेशन में क्या होगा, इफेक्ट होगा तो ये वाइस वर्सा. ओके, इकोनॉमिकल स्टेटस, द फर्टिलिटी रिलेटेड टू इकोनॉमिकल स्टेटस, इनवर्स रिलेटेड टू इकोनॉमिकल स्टेटस. सेम, इकोनॉमिकल स्टेटस पुअर है, ठीक है, तो क्या होगा, एक्चुअली वो इनवर्स रिलेटेड होगा. जैसे फॉर एग्जाम्पल फर्टिलिटी रेट जितना हाई होगा उतना इकोनॉमिकल स्टेटस पुअर होगा, जितना इकोनॉमिकल स्टेटस पुअर होगा उतना क्या होगा, लिविंग और स्टैंडर्ड डिक्रीज होगा. ठीक है, जो रिसोर्सेज है वो उनकी अनअवेलेबिलिटी होगी, अनसेटिस्फेक्शन होगा. ठीक है, टोटल नंबर ऑफ द चाइल्ड बॉर्न डिक्लाइन विद द इंक्रीज इन इकोनॉमिकल स्टेटस. ठीक है, तो ये टोटल नंबर ऑफ द चाइल्ड है वो क्या होते हैं, अगर इकोनॉमिकल स्टेटस फॉर एग्जाम्पल टोटल नंबर चाइल्ड का कम है तो इकोनॉमिकल स्टेटस क्या होगा, इंक्रीज होगा. ऑफकोर्स अगर वन पर्सन अर्निंग कर रहा है 50,000 और उसके सिर्फ वन चाइल्ड है, ठीक
है तो एक वन चाइल्ड को कहते पर कैपिटा इनकम ज्यादा होगा, अगर फाइव चाइल्ड है तो पर कैपिटा इनकम कम होगा. ठीक है. नाउ द कास्ट एंड रिलीजन, द सम कास्ट हैव अ फर्टिलिटी इफेक्टिव फर्टिलिटी इफेक्ट फर्टिलिटी, सम लो कास्ट हैविंग अ हाई फर्टिलिटी रेट. तो अपने देखा होगा बहुत से ऐसे कास्ट एंड रिलीजन होते हैं जो अप्लाई नहीं करते, जो कहते हैं कि नहीं कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड अप्लाई नहीं करना. ठीक है. दे आर द फूलिस्ट पर्सन, दे डोंट नो व्हाट इज द इम्पोर्टेंस ऑफ द कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड, हाउ दे मेंटेन द फर्टिलिटी रेट. ओके, सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. यू हैव टू अवेयर दिस काइंड ऑफ द पीपल, यू हैव टू एक्चुअली मोटिवेट दिस काइंड ऑफ द पीपल. ओके, रिगार्डिंग द स्मॉल फैमिली नॉर्म्स, व्हाट आर द बेनिफिट ऑफ द स्मॉल फैमिली नॉर्म्स. ओके, so sometimes the religion and the caste also involving in the small family norms. okay, nutrition, jitna zyada kya hoga fertility ka utna nutrition level decrease hoga. family planning, the proper family planning will reduce the fertility. okay, so family planning kya karte hai, agar properly aap use karte ho tab ka fertility rate decrease hoga. so various indicator rates ratio to measure the fertility, cure birth rate. okay, मैंने आपको लास्ट स्लाइड में बताया था व्हाट इज द क्योर बर्थ रेट. ठीक है, तो क्योर बर्थ रेट का मतलब है पर्टिकुलर ज्योग्राफिकल एरिया में, पर्टिकुलर एयर में टोटल नंबर ऑफ द बर्थ के कितना हुआ है, दैट इज योर क्योर बर्थ रेट. ओके, नेक्स्ट वन इज योर जनरल फर्टिलिटी रेट. जनरल फर्टिलिटी रेट मीन द नंबर ऑफ द लाइव बर्थ इन एयर, पर्टिकुलर एरिया के जो लाइव बर्थ है. ठीक है, अपॉन द मीडियन फैमिली पॉपुलेशन एज 15 to 44, जो मीडियन फीमेल पॉपुलेशन, मीडियन फीमेल, मीडियन की बात कर रहे हैं, नॉट होल ईयर. ठीक है, मीडियन फीमेल पॉपुलेशन इन बिटवीन द एज ग्रुप ऑफ द 15 to 44 और समवेयर इन द 59 in 2000, ये क्या आपका जनरल फर्टिलिटी रेट है. ठीक है, टोटल नंबर ऑफ द बर्थ कितनी हुई है पर्टिकुलर ज्योग्राफिकल एरिया में अपॉन टोटल नंबर ऑफ द मीडियन फीमेल पॉपुलेशन कितनी जिनका एज ग्रो 14 से लेके 49 के बीच में in 2000, या आपका जनरल फर्टिलिटी रेट है. जनरल मैरिटल फर्टिलिटी रेट इज द नंबर ऑफ द लाइव बर्थ इज अ इन अ ईयर, पर्टिकुलर ईयर में कितनी लाइव बर्थ हुआ है. मिड ईयर मैरिड फीमेल रिप्रोडक्टिव, सेम लाइक मीडियन जो मैरिड फीमेल है, in 2000, दिस इज योर जनरल फर्टिलिटी रेट. जनरल मैरिटल फर्टिलिटी रेट, सॉरी, नेट रिप्रोडक्टिव रेट. तो द नेट रिप्रोडक्टिव, टोटल रिप्रोडक्टिव रेट कितना है टोटल जियोग्राफिकल एरिया में, एक पर्टिकुलर जियोग्राफिकल एरिया में होल ईयर में मदर जिनका रिप्रोडक्टिव एज को 15 से लेके 49 तक है, उन्होंने कितना रिप्रोड्यूस किया है. ठीक है, बकर नेट प्रोडक्टिव रेट है. वाइटल स्टैटिक, वाइटल स्टैटिक की हम बात करते हैं, तो वाइटल स्टैटिक हम क्या करते हैं, वी हैव टू लर्न द इन अ वाइटल स्टैटिक और गैदर द सम इंफॉर्मेशन थ्रू द वाइटल स्टैटिक, लाइक द वी देखते हैं लाइफ, डेथ रेट, बर्थ रेट, फीटल डेथ, मैरिज, स्क्लावर, डाइवोर्स, ये सारी चीजें क्या आती है वाइटल स्टैटिक्स में आती है, जो क्या करती है मेजर करती है आपके फर्टिलिटी रेट. मैटरनल मोर्टैलिटी रेशियो, ओके, सो दीज आर द रेशियो व्हिच आर इंडिकेट द फर्टिलिटी. ओके, नाउ द मिलेनियम डेवलपमेंट गोल. ओके, मिलेनियम डेवलपमेंट गोल एक्चुअली 189 कंट्रीज ने साइन किया है, हिस्टोरिक मिलेनियम डिक्लेरेशन, यूनाइटेड नेशन मिलियन समिट 2000, जो 2000 में ये मिलियन डेवलपमेंट गोल स्टार्ट किया गया था, 189 कंट्रीज ने इसमें साइन किया है, कहाँ, यूनाइटेड नेशन मिलियन में. ठीक है, तो इसका मेजोरिटी इसका गोल क्या है, टू इरेडिकेट द एक्सट्रीम पॉवर्टी एंड हंगर. ठीक है, जो पुअर पीपल्स हैं उन्हें पुअर्टी रिड्यूस करना, हंगर को रिड्यूस करना, अचीव करना यूनिवर्स लेवल पे प्राइमरी एजुकेशन को, जितना हो सके लिटरेसी रेट को इंक्रीज करना. ठीक है, प्रमोट करना जेंडर इक्वालिटी को, एम्पावर द वुमेन. ओके, मेल एंड फीमेल की जेंडर इक्वालिटी है उसे मेंटेन करना और एम्पावर करना वुमेन को, रिड्यूस द चाइल्ड मोर्टैलिटी, चाइल्ड की जो मोर्टैलिटी रेट है उसे रिड्यूस करना, इम्प्रूव द मैटरनल हेल्थ
और मेंटेनल हेल्थ को इम्प्रूव करना, ठीक है, कॉम्बैट एचआईवी एंड एड्स मलेरिया अदर डिजीज. इसके अलावा दे आर आल्सो प्रोवाइडिंग अ फैसिलिटी फॉर द एचआईवी एड्स मलेरिया अदर डिजीज. इंश्योर द एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी. ठीक है, सस्टेनेबिलिटी का मतलब होता है एबिलिटी टू मेंटेन द एक्चुअल लेवल्स. ठीक है, तो जो इन्वायरमेंटल लेवल है, जो हमारा एक्चुअल हमारा सिनेरियो है, उसे मेंटेन करना, जो हमारा स्टैंडर्ड है स्मॉल फैमिली हाउस का, उसे मेंटेन करना. डेवलप ए ग्लोबल पार्टनरशिप फॉर द डेवलपमेंट. और क्योंकि इसमें देखो आपने कहा कि 189 कंट्रीज ने साइन किए कि वो मीन साइन किए, साइन करने का मतलब क्या है कि दे आर मीन्स दे आर वर्किंग विथ ईच अदर. ठीक है, वो कोलैबोरेट होके वर्क कर रही है, इन पर्टिकुलर फोकस कर रही है इसमें स्मॉल फैमिली नॉर्म्स में. ठीक है, इसके अलावा ये गोल है उसके कि पॉवर्टी रिड्यूस करना है. ठीक है, स्मॉल फैमिली जो नॉर्म है उसके स्टैंडर्ड है उसको मेंटेन करना है. यूनिवर्सल एजुकेशन, प्राइमरी एजुकेशन को अचीव करना है, रिड्यूस करना मोर्टालिटी रेट को. ठीक है, ये सारे क्या है आपके मिलियम डेवलपमेंट गोल है. ठीक है, जो यूनाइटेड नेशन में 2000 में स्टार्ट किया गया था. Oh, thank you. If you have any doubt, you will free to ask question, okay?